क्या आप भी इस बाइक को लेने का सोच रहे हो? तो आप सबके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। क्या आप इस बाइक के इंजन की वजह से ले रहे हो, लुक्स की वजह से ले रहे हो, ऑल एलईडी सेटअप की वजह से ले रहे हो, सेफ्टी की वजह से ले रहे हो, या ओवरऑल बहुत सारे फीचर्स आते हैं उसकी वजह से ले रहे हो? कमेंट में ज़रूर बताना आप इस बाइक को क्यों चूज़ करना चाहते हो, या आप क्यों लेना चाहते हो। मतलब बहुत सारे रीज़न्स हैं, बहुत सारे लोगों के, आपके क्या रीज़न होने वाले हैं कमेंट में ज़रूर बताना। बहुत ज़्यादा लोगों की एक क्वेश्चन आ रहा था, बहुत ज़्यादा लगातार क्वेश्चन आ रहा था कि इसके जो इंजन में प्रॉब्लम आ रही है, क्या सच में वो प्रॉब्लम है भी, हर बाइक में क्या वो प्रॉब्लम है या नहीं है। बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम करती है ये इंजन में, तो वो भी आपको सुनवा देता हूँ इंजन की एक बार आवाज़। आपको आप खुद बताना कि इंजन का आवाज़ आपको सच में थोड़ा प्रॉब्लमेटिक लग रहा है, या इंजन से एक्स्ट्रा नॉइस आ रही है या नहीं आ रही है।